हाय डियर, दिस इज श्रीकांत और आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे कीबोर्ड जिसे हमने अमेजन से परचेज किया है। और इसका हम अनबॉक्सिंग करेंगे क्योंकि कीबोर्ड जो होता है वो बहुत ही टाइपिंग करने में सुविधा देता है और हम बहुत ही आसानी से टाइपिंग कर सकते हैं। ठीक है, तो आइए हम अनबॉक्सिंग करेंगे कीबोर्ड का। ठीक है, ये रहा हमारा कीबोर्ड और ये इसका जो आया है इसको साइड कर देते हैं। ये जो कीबोर्ड है देख सकते हैं। ठीक है, ये हमारा जेब्रोनिक्स का है कीबोर्ड एंड माउस के साथ है 750 जुड़वा। इधर बहुत सारा डिटेल दिया हुआ है, इधर देख सकते हैं। ठीक है, इसको ओपन करते हैं। इस प्रकार से इसमें पैक रहता है, देख सकते हैं इसको। ये हमारा माउस इसमें दिया हुआ है, हमारा कीबोर्ड, ये USB है। इसकी जो की है बहुत ही सॉफ्ट है, बहुत ही मस्त। इसको छूने से बहुत अच्छा लग रहा है। ठीक है, इसको देख सकते हैं। ठीक है ना, ये हमारा माउस है। ठीक है, बहुत ही सॉफ्ट। अब हम चेक करेंगे क्या ये सही से वर्क करता है कि नहीं करता है। ठीक है, इसको कनेक्ट करेंगे लैपटॉप में। हमने यहाँ कीबोर्ड को लैपटॉप में कनेक्ट कर दिया है, देख सकते हैं। हमने इसको कीबोर्ड को कनेक्ट कर दिया है और माउस भी हमारा क्या है कनेक्टेड है, देख सकते हैं। ठीक है, रेड जल रहा है। ठीक है, और इसमें भी देखिए, इसमें हरा कलर का लाइट जल रहा है। ठीक है, और हम इसमें चेक करेंगे क्या ये काम करता है कि नहीं। ठीक है, माउस भी सही तरह से वर्क कर रहा है। ठीक है, और इसमें हम कुछ लिखते हैं, वर्क कर रहा है। ठीक है, सारा चेकअप हो गया है, तो आप इसे खरीद सकते हैं आपको यदि अच्छा लगे तो हमने देखा कि जो मेरा कीबोर्ड था वो बहुत ही अच्छा है और वर्क भी कर रहा है। ठीक है, तो आज हमने दिखाया कि कीबोर्ड का जो अनबॉक्सिंग किए और चेक भी किए, तो हमको अच्छा लगा। यदि आपको ख़रीदना है तो हम लिंक डाल देंगे। ठीक है, और कीबोर्ड क्या होता है कि वीडियो बनाने के लिए एक अहम भूमिका निभाता है। ठीक है, इसलिए माउस और कीबोर्ड भी अति आवश्यक है। ठीक है, तो यदि वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कर दें और सब्सक्राइब कर दें। ठीक है, धन्यवाद।